स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने चैनल नाजिम खान। दोस्तों चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। आइए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो देखिए। हाय फ्रेंड्स, हाथ वाली इसको देखिए, ये इसका शटल इसकी हालत देखिए, मशीन की हालत कितनी खराब है। ये बिल्कुल जाम दी खराब है। देखिए हम इसको खोलेंगे। इसमें एक क्लिप है, बस उसको दबा के उसको अंदर धक्का दे देना। देखिए दोस्तों, हमने इसमें कुछ नहीं किया, सिर्फ तेल ऑयलिंग की है और ये देखो ये कितनी फ्री हो गई, कितनी फ्री चल रही है दोस्तों। ये फ्री हो चुकी है। अब खोल के हम साफ कर लेंगे। इसको हो सके तो इनको मिट्टी का तेल ले लो या फिर पेट्रोल ले लो। पेट्रोल से भी साफ हो जाएगा, मिट्टी के तेल से भी, लेकिन मिट्टी का तेल बढ़िया रहेगा। इसको इस तरह से हम खोल लेंगे। यहाँ से एक प्लेट आ जाएगी, प्लेट कचरा देखिए इसमें, बस ये जो कुछ है ये सिर्फ कचरा है और सफाई है। बस इसको साफ करना है। जो कचरा दिख रहा है, कचरा देखो कितना है, इसे साफ करना है और कुछ नहीं। इसे साफ कर लेंगे, सिर्फ बस ये कपड़े से साफ कर रहा हूँ। आप देखिए ये बस इजी से हो जाएगा। पहले इसे ध्यान से देखिए, ये जो है अंदर की डिब्बी, इसे उल्टी रखनी है। बैठ गई, ठीक है। इस तरह बिल्कुल फ्री हो गई है। अभी भी थोड़ा सा इसमें जर है, ये चलेगी, तेल डलेगा तो निकल जाएगा। फिर इसकी जो प्लेट है, फिर ये प्लेट है, देखिए इसमें दो छेद है, एक ये है, एक इस तरफ ये है। तो दो कील दिख रही होगी आपको, एक ये और एक ये। इसको इस तरह से